Yes, very good morning to all of you. So first chapter we have done standalone MCQs and I have given you the idea about assertion and reasoning questions, right? So one thing is left from chapter one, that is case study. Now as the concept of chapter we have revised, I will put one case study question in your group. You will solve it yourself. Okay, next very day I will put the answers of that. Is it okay? Case study ab khud karna, questions along with the paragraph I will send. You do it. Next very day I will send the answer key, and if any problem is there you can discuss it with me, right? So now we are going to start with the revision of next chapter, coordinate geometry. So first of all let us revise the concepts which were involved in the chapter. So in the coordinate geometry we done that we are having two perpendicular axes. Just nutshell me I will tell you the definition and all that, because one more question, they will contain definitions also this time. Definitions bhi hongi, right? Because assertion and reasoning, most of the time, it is based on the definition only, right? So, we did it that two-dimensional plane, Cartesian plane, it is made up of two perpendicular axes, right? One is x-axis, another is y-axis. And the point where these two perpendicular axes meet, that is called origin. This is known as origin. And right side of x-axis, it represent the positive values. And left side of x-axis, it represent the negative values. Upper side of y-axis, it represent positive values. And lower side of y-axis, it represent negative values. That means when we are talking about horizontal line, the positive values are on the right side. And when we are talking about the vertical line, the positive values are above, right? And the negative are below. Okay? So, ye kiya tha humne. Then we did it that this system of coordinate axis, jisko ki isko humne bola x-axis. This is x-axis and this is called y-axis, right? X-axis also known as horizontal axis, horizontal, and this is also known as vertical axis, right? So these two axes, it has divided the plane into four parts, and each part is known as quadrant. This is your first quadrant, second quadrant, third quadrant, and fourth quadrant. So before doing the sign of the coordinates in the different quadrant, let us see that how to define a point in two-dimensional plane. So when we are talking about a point in two-dimensional plane, point has always two coordinates, because coordinate geometry, it is discussed in the two-dimensional plane. So point, koi bhi point hoga, uske do coordinate honge. One is the x coordinate, another is the y coordinate. X coordinate is also known as abscissa, and y coordinate is ordinate. X coordinate is also known as abscissa, and y coordinate is ordinate. Due to this naming, x-axis is having one more name. This is called axis of abscissa. Axis of abscissa, and y coordinate having the another name, axis of ordinate. Axis of ordinate. So we did three names. We done three names. One is x-axis, horizontal, axis of abscissa. Same for y-axis. Y-axis vertical, axis of ordinate. अब ये तीन तीन नाम मैं क्यों बता रही हूँ? कुछ कोई भी क्वेश्चन आ सकता है. What is another name of x-axis? Which one is the right name of x-axis, right? X-axis के लिए कौन सा नेम सही है? ठीक है, तो ऐसी चीजें आपको याद रखनी है, right? So we were discussing the coordinates of a point in two-dimensional plane. When we are talking about coordinates, it is PXY, where x is called x coordinate and y is called y coordinate. X coordinate also known as abscissa,
and y coordinate also known as ordinate. When we plot a point in two-dimensional plane, suppose I have to plot 2, 3 in two-dimensional plane, मुझे 2, 3 plot करना है. तो जब हम इस 2, 3 को plot करेंगे, what is 2 represent here? 2 यहाँ पे क्या represent कर रहा है? X coordinate. And but y is representing? Y is representing by 3. So when we plot a point in the plane, we start with the x coordinate. X coordinate is 2. So 1, 2. So we start from here. And we move towards y axis according to this direction. Whatever y coordinate will be there, according to that we will move. If it is positive, we will move towards upward direction. If it is negative, we will move towards downward direction. Now this is 3. So I have to move towards upward direction and I will get this point 2. From here, we develop one geometrical significance, geometrical interpretation of the point in two-dimensional plane. What we have done, that if we are having a point 2, 3 in two-dimensional plane, in Cartesian plane, then this 2 will be perpendicular distance of the point from which axis? Y-axis. That means 2, which is x-coordinate, it is perpendicular distance from y-axis. And second one, if I am talking about this 3 distance kaise aaya tha jab hum itna ye chale the, so this is perpendicular to which axis? X-axis. So you will write that here 3 y-coordinate is perpendicular distance from x-axis. अब एक चीज आपने याद रखनी है, यू विल ऑलवेज थिंक इन द रिवर्स डायरेक्शन. इफ आई विल आस्क यू व्हाट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम एक्स एक्सिस, यू विल थिंक अबाउट वाई कोऑर्डिनेट, राइट. इफ आई आस्क यू व्हाट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम वाई एक्सिस, यू विल थिंक अबाउट एक्स कोऑर्डिनेट. ऑलवेज थिंक इन द रिवर्स डायरेक्शन, ठीक है. परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस एक्स कोऑर्डिनेट, परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस इज y coordinate. अब एक चीज और, अभी मैं परपेंडिकुलर वर्ड नहीं बोलने लगी. अगर मैं बोलूं डिस्टेंस अलोंग x एक्सिस, 2 यूनिट्स x एक्सिस के अलोंग, कंफ्यूज मत होना इस चीज को लेके, कंफ्यूज किया जाएगा कि डिस्टेंस अलोंग x एक्सिस. बच्चे कहेंगे मैम ने बोला था उल्टा सोचो, उन्होंने 3 लिख के आना. अलोंग वर्ड एंड फ्रॉम वर्ड का जो डिफरेंस है उसको ध्यान में रखना है. If I'm asking distance along x-axis, you will say 2 units. If I say distance along y-axis, 3 units. If I say perpendicular distance from y-axis, then 2 units. Perpendicular distance from x-axis, 3 units. Suppose the point is like this. Minus 2 and 3. What is the distance along x-axis? गलत. डिस्टेंस कांट बी नेगेटिव, डिस्टेंस ओनली टेल्स अस द डायरेक्शन. यू विल से डिस्टेंस अलोंग एक्स एक्सिस इन द नेगेटिव डायरेक्शन इज 2 यूनिट्स. डिस्टेंस को कभी भी आपने नेगेटिव साइन के साथ इंडिकेट नहीं करके आना, डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव. एंड इफ आई से व्हाट इज द डिस्टेंस अलोंग वाई एक्सिस, 3 यूनिट्स. व्हाट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस, 2 units. Minus 2 need 2. What is the perpendicular distance from x-axis? 3 units. That means whenever the distances are being asked, you have to think in the opposite way. If the distance from x-axis is being asked, you will tell it according to y-coordinate. If the distance from y-axis is being asked, then you will tell it about x-coordinate. There is it properly. There is. Each and everything is very important, I'm telling you. Paper is not going to be that easy that you people are thinking of. Now, when we plot a point in the plane, जब हम plane में कोई point plot करते हैं, suppose मैंने point plot करना है 2, 5, तो हम start किससे करते हैं हमेशा? X coordinate से. हमने फटाफट जाके अपनी पेंसिल को 2 पे रखा, x कोऑर्डिनेट पे.
और मूव ऊपर मूव करना है कि नहीं ये वाई कोऑर्डिनेट बताएगा, कितना करना है ये भी वाई कोऑर्डिनेट बताना है, ऊपर की तरफ करना है या नीचे की तरफ करना है ये वाई कोऑर्डिनेट का साइन बताएगा। पॉजिटिव है तो ऊपर की तरफ मूव करेंगे, नेगेटिव है तो नीचे की तरफ। नाउ 5 यूनिट्स है तो हमने 5 प्लेस मूव किया, दिस इज 2 5, एंड इफ आई वॉन्ट टू प्लॉट 2 4 दिस विल बी 2 4, 4 यूनिट्स मूव, 2 3, 2 2 एंड 2 1। हैड इट बीन 0 that means I would not move any distance along y-axis, the point will remain on x-axis. So from here we conclude all the points which lies on x-axis, their y-coordinate is 0. All the points which lies on x, jin logo ka ghar x-axis pe hai, unka y-coordinate hamesha जीरो। जिन लोगों का घर जापान और टोक्यो में है उनके घर की छतें जो है वो वुड से बनी हुई, वो वुड के घर होते हैं उनके, क्योंकि वहां पे अर्थक्वेक का जो है वो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। इसी तरह से जो लोग एक्स एक्सिस पे रहेंगे उनका वाई कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो रहा। फिर से हमने उल्टा सोचा, देखो आई एम सेइंग द पॉइंट्स व्हिच लाइज ऑन एक्स एक्सिस, यू से वाई कोऑर्डिनेट जीरो, ऑलवेज थिंक इन द रिवर्स डायरेक्शन। सपोज आई वॉन्ट टू प्लॉट द पॉइंट 0 2 0 3, we always start with the x coordinate is zero. We start with 0 3. अब ये कहते हैं कि हमें x coordinate पे बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ना, x coordinate भी हमें 0 पे ही बैठना, and y coordinate y axis की तरफ हमने कितने places बढ़ना है, 3 places, 1 2 3, this is 0, 0. So from here we conclude that points which lies on y axis lies on y axis, their x coordinate is 0. So ये हमारी दूसरी चीज हुई कि जो पॉइंट x एक्सिस पे लाई करते हैं उनका y कोऑर्डिनेट 0, और जो पॉइंट y एक्सिस पे लाई करते हैं उनका x कोऑर्डिनेट 0. उसके बाद हमने इन पॉइंट्स के डिफरेंट क्वाड्रेंट्स में साइन जो है उनको डिस्कस किया था। Suppose I have to plot 2 3, so definitely it will be like this. 2 3, both the coordinate positive, x positive, y positive. Minus 2 3, this is minus 2 3. X negative, y positive. X coordinate negative, y coordinate positive. Suppose I want to plot माइनस टू कॉमा माइनस थ्री, पीछे की डायरेक्शन होगी, दिस विल बी नेगेटिव नेगेटिव, देन टू कॉमा माइनस थ्री, दिस विल बी टू पॉजिटिव, सो फर्स्ट क्वाड्रेंट पॉजिटिव पॉजिटिव, और उसके बिल्कुल रिवर्स जो है थर्ड क्वाड्रेंट वहां पे नेगेटिव नेगेटिव, सेकेंड क्वाड्रेंट नेगेटिव पॉजिटिव, और उसके बिल्कुल जो ऑपोजिट है उसमें पॉजिटिव। Diagonally remember it, you will never forget. Positive positive, negative negative, negative positive, positive negative. Just in the reverse way, you have to think about the signs of the coordinates in the different quadrants, right? Just. Then we are having certain statements जिसमें हमारे पास distances दिए हुए हैं and through which we have to develop the points. चलिए, so this is all about the concepts. यही concepts हैं chapter में। आपको coordinate system का पता होना चाहिए, coordinate plane का, Cartesian plane का पता होना चाहिए, axes, उनके different names, points जो x axis पे lie करते हैं कैसे होते हैं, जो y axis पे lie करते हैं कैसे होते हैं, किसी point के coordinates में ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन क्या होती है, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है एंड वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, एंड मोर ओवर हाउ टू प्लॉट द पॉइंट्स ऑन द ग्राफ, राइट? दिस इज व्हाट ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच वी विल डू डिफरेंट क्वेश्चंस ऑफ द चैप्टर। सो लेट अस स्टार्ट। हां जी, हां, मिरर इमेज, यस,
Mirror image, in other words, we say it to be reflection. More second concept is mirror image, or in another words, we call it reflection. Suppose in the Cartesian plane, x-axis, y-axis, we are having a point 2, 3. We want to find its reflection about x-axis. When we want to find reflection about x-axis, this page, if you consider it to be page, it will be, pehle main activity se karwaungi, fir I will tell you the method to remember it. It will be folded along x-axis. Jab aap isko fold karoge, aise utha ke, board jaise maan lo fold ho gaya. 2, 3, kis quadrant mein aake girega? Fourth quadrant mein, naturally. So fourth quadrant mein, it will be 2, -3. ठीक है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ, व्हेन वी आर टेकिंग द रिफ्लेक्शन अबाउट एक्स एक्सिस, साइन ऑफ वाई कोऑर्डिनेट गेट चेंज. अगर बैठे हो तो एमसीक्यू रह गए हैं, क्या शो करना, आप ड्रॉ करके इजीली फाइंड कर सकते हो, अदरवाइज शो करने का तो अब जमाना गया, अब बस जो है वही है. ठीक है, क्या आगे क्या होता था, हम इतना बड़ा क्वेश्चन करके आते थे, हमें चाहे नहीं भी आता, हम पूरा पेज भर आते थे, हम कहते थे मैम को दया आ जाएगी, आधा नंबर तो दे ही देगी. अब तो बस आपने बिंदियां लगानी है, मैम ने वो बिंदियां चेक कर दी, अगर बिंदी ठीक हुई तो 1 मार्क, अगर गलत हुई तो 0. अब या आर है या पार है, अब इधर उधर की बातें नहीं, बस भी वैसे तो हाँ यही सुन रहे हैं कि ओ एम आर शीट विल बी देयर. इतना कोई टीचर नहीं होता कि बच्चे ने कोशिश तो की है, चल दे दो एक नंबर, एनसीक्यू ट्राई तो किया है ना, नंबर दे दो, आधा नंबर दे दो, चाहे गलत है, ऐसे कोई कर सकता है? एमसीक्यू इज अ सिचुएशन, इधर आर और पार, बीच मझधार जो है वो निकल गई. हाँ नो नो नॉट एट ऑल, इट मीन्स द कॉन्सेप्ट ऑफ क्लैरिटी इज नॉट देयर, प्लीज बी सीटेड, बाद में जाओ. इसका मतलब आपको, और आपको पता है कि जो ऑप्शंस होंगे, ऑप्शंस इतने एक दूसरे के मतलब टक्कर के साथ साथ के होंगे, यू विल नॉट जज. हाँ यू कांट जज कि ये सही है कि वो सही है कि ये सही है कि, जैसे जैसे ट्विंस नहीं होते, पता ही नहीं चलता कि ये जैस्मीन है कि तनवीन है ना, वैसे ये राम है कि श्याम है, वैसे ही आपको पता ही नहीं चलना राम कौन है श्याम कौन है, एक जैसे ही लगने हैं सारे. तो इसके लिए कॉन्सेप्ट क्लैरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, डेफिनेशन पार्ट दिस टाइम इज गोइंग टू प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल. आगे क्या होता था, हम कहते थे हम एक एक नंबर वाले क्वेश्चन के पीछे नहीं भागेंगे, हमने पेपर स्टार्ट करना है 4 वाले से, कर लो 4 नंबर से स्टार्ट, अब आगे 1 नंबर वाले, अब 1 से ही शुरू और 1 से ही खत्म. ठीक है ना, चलो. सो आई वॉज टेलिंग यू दैट इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द रिफ्लेक्शन ऑफ अ पॉइंट अबाउट एक्स एक्सिस, यू हैव टू चेंज इट्स वाई कोऑर्डिनेट. Y coordinate get changed, it comes out to be -3. मान लो मुझे इसकी reflection और mirror image जो है वो y axis के about find करनी है, तो I will fold the page about y axis. When I will fold this page about y axis, this point will fall in the second quadrant, so it will become -2. So it means when we are getting, when we are finding out the reflection about y axis, sign of x coordinate will change. जो पॉइंट x एक्सिस पे लाई करते हैं उनका y कोऑर्डिनेट 0, जो x जो पॉइंट्स y एक्सिस पे लाई करते हैं उनका x कोऑर्डिनेट 0. अगर किसी पॉइंट का x एक्सिस से डिस्टेंस देखना है y कोऑर्डिनेट को देख लो, अगर किसी पॉइंट का y एक्सिस से डिस्टेंस देखना है x कोऑर्डिनेट को देख लो, अगर किसी पॉइंट की x एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन देखनी है y को नेगेटिव कर दो, अगर किसी पॉइंट की y एक्सिस पे रिफ्लेक्शन देखनी है x को, यानी कि उल्टा सोचो हर बार. ठीक है ना, अगर उल्टा सोचोगे तो ठीक रहेगा, अगर सही सोचोगे तो उल्टा हो जाएगा. इसी चैप्टर में, सिर्फ इसी चैप्टर में, बाकी चैप्टर्स में उल्टा नहीं सोचना. ठीक है ना, कि लीनियर पेयर एंगल वो एंगल होते हैं जिनका सम 180 होता है. नहीं मैम ने कहा था उल्टा से, जो 180 नहीं होता है ना, डोंट लाइक, नॉट लाइक दिस. सो ओनली दिस चैप्टर यू विल थिंक इट लाइक दिस. ठीक है.
चलिए सो ठीक है, हो गए सारे कॉन्सेप्ट्स. लेट अस स्टार्ट विद द एमसीक्यूज. स्टैंड अलोन एमसीक्यू करेंगे, फिर वो रीजनिंग के दर्शन वाले करेंगे, फिर एक केस स्टडी करेंगे, चैप्टर फिनिश. If the coordinates of two points A is 2, 3 and B is minus 5, minus 8, then abscissa of A minus coordinate of B. Second question. The general form of the points which lies on x-axis is perpendicular distance of minus 2, 3 from y-axis is. All the points perpendicular. All the points on x-axis have dash coordinate 0. First is abscissa of A minus ordinate of B. What is abscissa of A here? 2. And minus ordinate of B? Minus 8. This will be 10. Option चलो कोई बात नहीं, नहीं लिखे तो अपने आप लिख लो. 10 लिख के बाकी 2, 3, 4 कुछ भी हो गए, बन गए ऑप्शन. मुशान सिंह मेकिंग द ऑप्शन हिमसेल्फ, राइट. चलिए नेक्स्ट. जनरल फॉर्म ऑफ द पॉइंट्स व्हिच लाइज ऑन एक्स एक्सिस इज. देखो एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट लाई करते हैं उनका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है. जब जनरल फॉर्म की बात करते हैं, लिखूं जरा इसके ऑप्शन. सोच लो अंशिया. बोथ बी एंड सी, क्योंकि जहां पे एक्स नेगेटिव है इट विल रिप्रेजेंट द पॉइंट्स विच आर ऑन विच डायरेक्शन, नेगेटिव डायरेक्शन. एंड एक्स जहां पे पॉजिटिव है दे विल रिप्रेजेंट ऑन द पॉजिटिव डायरेक्शन. पूरी एक्स एक्सिस ही होती है, नेगेटिव पॉजिटिव मिला के एक्स एक्सिस बनती है ना. चलिए ऑल द पॉइंट्स ऑन एक्स एक्सिस हैव डैश कोऑर्डिनेट जीरो. ऑल द पॉइंट्स ऑन एक्स एक्सिस हैव डैश कोऑर्डिनेट जीरो. थर्ड जो रह गया पहले कोट कर लो, कर लेते हैं. All the points on x-axis have dash coordinate zero. बताना हर्षित. All the points on x-axis have dash coordinate zero. क्या फायदा चुप करके भी बैठने का अगर हम कुछ सुन ही नहीं रहे. इट मीन्स हमने चुप कर ली, अपना मुंह बंद कर लिया और अपने दिमाग के दरवाजे बंद कि अंदर कुछ जा ना पाए. y coordinate zero. पॉइंट जो एक्स एक्सिस पे, मैंने पहले बोला उल्टा सोचना. ना ना जी, हम तो सोचेंगे नहीं, ना उल्टा ना सीधा, हम तो बिल्कुल साधु महात्मा की तरह ऐसे बैठे रहेंगे. ऑल द पॉइंट्स व्हिच लाइज ऑन एक्स एक्सिस हैव वाई कोऑर्डिनेट जीरो. थर्ड रह गया परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ माइनस टू थ्री फ्रॉम वाई एक्सिस इज माइनस टू टू. एक मिनट
3, 4 by 2, 1. 4 by 2. Which option is correct? C option. इसका आंसर 2 ही होता है. हमें आती है कटिंग करनी. वहां पे बुला, वहां पे ये मत बुला के कहने लग जाना मैम इसमें एमसीक्यू में आंसर ही नहीं है. ठीक है, कहते हैं ना बच्चे इसको कटिंग करो आंसर विल बी 2. ठीक है राजविंदर जी, देखो डिस्टेंस फ्रॉम परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम हम लेना चाहते हैं एक्स एक्सिस से, सॉरी वाई एक्सिस से. वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस एक्स कोऑर्डिनेट यानी कि -2 आंसर होना चाहिए. ध्यान, ए ऑप्शन इज करेक्ट. चलो जो आपने कह दिया ऐसे हमने मान लिया -2 आंसर. तो आप बताओ क्या आंसर. अभी तो इतने कॉन्सेप्ट हमने किए सुनते नहीं हो ना. परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस, एक्स कोऑर्डिनेट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस. अब पता चला अब दोनों में से एक्स कोऑर्डिनेट कौन सा है, तो -2 आंसर होना चाहिए. डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव, तो 2 आंसर -2 नहीं होना चाहिए. क्या होना चाहिए? 2 होना चाहिए. तो इसमें तो 2 है ही नहीं ऑप्शन. डायरेक्ट इसमें 2 है ही नहीं है. 4 बाय 2 2 ही होता है. ठीक है ना, चलो सी ऑप्शन इज करेक्ट. डायरेक्ट कंफ्यूजन ऐसे ही होनी है पेपर में, वहां पे कोई आपको बताने नहीं आएगा बस. Point lies on y-axis and at a distance of 3 units at a distance of 3 units from x-axis. Point lies on y-axis at a distance of 3 units from x-axis. एक मिनट देखना. मान लो इसके जो ऑप्शंस हैं अभी मैं दिखने लगी. 30 एक मिनट 0 नहीं -30 03 05. पहली बात, जो पॉइंट वाई एक्सिस पे लाई करता है उसका एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो, तो ये दोनों तो हो ही नहीं सकते. निकल गए. इन दोनों में से 5 तो है ही नहीं, बचा क्या? हमने अपना दिमाग लगाना है वहां पे ऐसे क्विकली. ये नहीं एक एक को देखना. 30 इसके बारे में कुछ सोचूं? नहीं नहीं, इसके बारे में सोचूं क्यों सोचूं जब ये मेरी सोच का हिस्सा ही नहीं है, तो इसमें इसको मैं क्यों सोचूं? ठीक है, ये बिल्कुल मेरे क्वेश्चन के साथ लिंक नहीं है, तो इसको छोड़ ही दो. 5 कितना बढ़िया, गौरव ने आंसर दिया कि 5 है ही नहीं. व्हाई टू थिंक अबाउट 5? ठीक है ना, जब हमारी किस्मत में मार्स पे जाना लिखा ही नहीं है. मार्स के बारे में हाँ काम हो रहा है ना, हम जरूर जाएंगे एक दिन मार्स. ठीक है चलो नेक्स्ट. चलिए बस नेक्स्ट क्वेश्चन. इन द गिवन फिगर देयर इज अ सर्कल It is a circle of radius 5 centimeter. Circle of radius 5 centimeter. What will be the coordinates of B? This circle is having a radius 5 centimeter. What will be the coordinates of B? 0, 5. Because B lies on y-axis. X coordinate? 0. ये डिस्टेंस रेडियस है तो 5 होगा. व्हाट विल बी द डायमीटर ऑफ द सर्कल?
टेन, वो तो रेडियस डी फाइव दी हुई है, उसको डबल कर दिया आपने टेन. बच्चे रेडियस ऑफ द सर्कल इज फाइव. रेडियस क्या होता है? सेंटर से सर्कमफ्रेंस, यानी कि वाई एक्सिस के अलोंग डिस्टेंस हो गया फाइव. पॉइंट वाई एक्सिस पे है, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो गया, डिस्टेंस फाइव हो गया, पॉइंट क्या बन गया? जीरो कॉमा फाइव. ठीक है, डरे ऐसे ऐसे नहीं करना कि लगे कि आप ऐसे कर रहे हो जैसे कोई आपको बस लोरी सुन दे के सुना रहा है, मैं सुना रहा है ना, आप ऐसे ऐसे करते, समझ आ रहा है? नेक्स्ट. पॉइंट लाइज ऑन वाई एक्सिस एट ए डिस्टेंस ऑफ फाइव यूनिट्स फ्रॉम एक्स एक्सिस इन नेगेटिव डायरेक्शन. लाइज ऑन वाई एक्सिस एट ए डिस्टेंस ऑफ फाइव यूनिट्स फ्रॉम एक्स एक्सिस इन नेगेटिव डायरेक्शन. जीरो कॉमा माइनस फाइव, क्योंकि डिस्टेंस चाहे पॉजिटिव है पर डायरेक्शन इज सेइंग दैट वी हैव टू टेक द नेगेटिव साइन, सो इट विल बी जीरो कॉमा माइनस फाइव. नेक्स्ट. How many points are there? How many points are there in two-dimensional plane which are at a distance of at a distance of five units from origin. कितने points हैं two dimensional plane में जिनका origin से distance five होता है? Four points. बिल्कुल सही. Gaurav from 9C telling the right answer. Zero five, zero minus five. This is 50 and this is minus 50. So this is all about today's lecture. We'll continue it on that next one.